रुक जा। अगर तू ये आवाज सुन रहा है तो समझ ले, मैं ही तुझे बुला रहा हूं। हाँ मेरे भक्त, मैं जानता हूं तू अंदर से टूटा हुआ है। तूने बहुत कुछ सहा है, वो भी चुपचाप, किसी से कुछ कहा भी नहीं, बस दर्द को सीने में दबा लिया। लेकिन अब और नहीं, अब तेरे आंसू व्यर्थ नहीं जाएंगे। मैंने तेरी हर रात की पुकार सुनी है। अब वक्त आ गया है तेरा समय बदलने का। तू अकेला नहीं है, मैं तेरे साथ हूं। जब पूरी दुनिया तुझे छोड़ देगी, मैं तुझे गले लगा लूंगा। बस सच्चे मन से मेरी शरण में आ जा। अब कमेंट में लिख जय श्री श्याम और देख कैसे मैं तेरे टूटे हुए रास्तों को चमकते हुए मंजिल में बदल दूं।